इस साड़ी को वेयर करते हुए मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये एक रेडी टू वेयर साड़ी है जिसे मैंने इंस्टाग्राम स्टोर से बाय किया है। ये मुझे स्टिच ब्लाउज़ के साथ रिसीव हुई थी और इसे आप 10 सेकंड में वेयर कर सकते हो। और इस साड़ी का प्लस पॉइंट ये है कि ये हर साइज़ को फिट आने वाली है। तो अगर आपको साड़ी पहनना नहीं आता तो ये साड़ी तो आपके लिए वरदान रहने वाली है। इसमें प्लेटिंग भी आपको अच्छी खासी मिल जाएगी, साथ ही आर्ट प्लेटिंग मिल जाएगी। अगर मैं फैब्रिक की बात करूँ तो शिफॉन फैब्रिक है जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। इंस्टाग्राम स्टोर का नाम मैं नीचे मेंशन कर दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। ओवरऑल ये साड़ी आपको कैसी लगी, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन।